उस शाम नदी में जब बारिश हुई थी, बहुत तेज हवा में तिनके से कांपी थी नाव। किसी भी डर की जगह मासूम शरारत से चमकती तुम्हारी आंखें देखना अच्छा लगा था मुझे। उस शाम बारिश में भीगी तुम्हारी सिकुड़ी देह को आहिस्ता से चूम लेने की एक मासूम सी इच्छा रगों में तेज तेज दौड़ी और जाने कैसे संकोच से पथरा गई देखते देखते। उस शाम बारिश के बाद तुम्हें घर लौटते देखा था मैंने, बारिश में भीगी गीली मिट्टी की तरह मुलायम और बेचैन। उस शाम घर तक छोड़ने आई थी मुझे नदी बारिश के बाद।